अरे दादा रे दादा, इतने सारे गाड़ियों में से तो मैं पहचान ही नहीं पाऊंगा कि कौन सा गाड़ी चोर चुरा कर ले जा रहे हैं। लेकिन फिर भी देखते हैं मैं पहचान पाता हूं या नहीं। मुझे तो लगता है यही गाड़ी को चोर ले जा रहे हैं, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। ये तो सच में यही गाड़ी थी और इसका तो चिथड़े उड़ गया।